रेलवे की तरफ से एक बड़ी अपडेट आ रही है। जो फॉर्म ग्रुप डी के 21 जनवरी से भरे जाने थे, अब वो 31 जनवरी से भरे जाएंगे और अंतिम तिथि रहेगी इनकी 3 मार्च। जी हाँ दोस्तों, तो आप तैयारी में जुट जाइए क्योंकि अब समय आ गया है। और ग्रुप डी जो कि बहुत बड़ी वैकेंसी होने वाली है, इसकी फुल फ्लैश तैयारी में लग जाइए दोस्तों। इसमें आपकी मैथ्स रहेगी, जीके जीएस रहेगा और इसमें आपकी क्या रहेगी, रीजनिंग रहेगी। जी हाँ, सिलेबस लिमिटेड है। ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करें, प्रैक्टिस करें और जोर शोर से पढ़ाई में लग जाएं।